Hello, myself Dr. Abhishek Singh, here to represent a topic named life process, which comes under 10th class. Now, the topic, the chapter number 6, that is the life process. First of all, before we start in the chapter, we should know what do you mean by life. The term life indicates here, the term life indicates life means living. As we know that we are living in a biosphere, there we see some biotic as well as abiotic factor that affecting our environments. So they also includes living as well as non-living. The life word term itself justify the meaning that is living. Now, our chapter number 6 of biology indicate life process, the processes which are performing by an individual or a human, that includes respiration, number one, respiration, and then breathing, circulation, excretion, reproduction, and some example also eating, drinking. All the terms include in a life process. Now, these terms, that is respiration, then breathing, then circulation, then excretion, then reproduction, and then eating, drinking, and bathing, etc. All combined to form a life process. As we know that without these words like respiration, breathing, circulation, excretion, reproduction, eating, the human is considered, without these things, consider non-living. Without these things, if the human shows the tendency of respiration, breathing, circulation, excretion, reproduction, eating, drinking, and bathing, then it's called living. It means the processes which governs life or motion, means motion, that terms include in a life processes. Now, after the life process, we should study how the amoeba reproduce. Now, our new topic. Is how the amoeba reproduce, means binary fission in amoeba, means binary fission in amoeba. Means
binary fission in amoeba. First of all, we should know, is the amoeba is living or non-living? Anybody tell me? Is the amoeba is living or non-living? As we know that, amoeba comes under the category of protozoan. Protozoan. And the food process iska kya hoga? Holozoic. Food process ki humne isliye baat kara kyunki hum kya padh rahe hain? Life process. To life process mein maine pehle bata chuka tha, usme eating bhi aata hai, drinking bhi aata hai, circulation bhi aata hai, excretion bhi aata hai, and so on. Means all the processes that is governed or that is performing by a human or an individual. So it is called life process. So amoeba kya hai? Ek unicellular organism. Unicellular organism. Types kya uska? Type hai iska unicellular. And kis category mein aata hai? Protozoa. Food ka habit kaisa hai uska? Intake of food. Food. ठीक है, इसका है इनटेक ऑफ फूड होलोजोइक. और किससे इनटेक करता है? सीडोपोडिया. विद द हेल्प ऑफ सीडोपोडिया. नाउ द टर्म सीडोपोडिया. अब देखते हैं कि ये सीडोपोडिया है क्या है. ये है सारी चीजें लिंक किस किस से, कहां से लिंक करती हो आ रहे हैं पूरे चैप्टर को? लाइफ प्रोसेसेस से. जिसमें हमने क्या क्या देखा था, उसमें हमने देखा था रेस्पायरेशन, ब्रीदिंग, रिप्रोडक्शन, एक्सक्रीशन, ड्रिंकिंग, ईटिंग एक्सेट्रा. मीन्स और भी चीजें हमने देखी थी जो कि लाइफ प्रोसेस में इंक्लूड होती हैं. ठीक है, अब उसी हिसाब से अमीबा क्या है? लिविंग ऑर्गेनिज्म है. उसका क्या है, कौन सी किस में बिलोंग करता है? यूनिसेलुलर है, प्रोटोजोआ है. टाइप्स ऑफ उसका फूड कैसा है उसका? सीडोपोडिया होलोजोइक. ठीक है, और इनटेक ऑफ फूड किसके द्वारा? बाय सीडोपोडिया. नाउ अब हम डायग्राम के अकॉर्डिंग देखेंगे कि जो अमीबा जो है फूड इंटेक कैसे होता है अमीबा के अंदर. ठीक है, बिफोर स्टार्टिंग द फिजन इन बाइनरी फिजन इन अमीबा, फर्स्ट वी हैव टू सी द डायग्राम ऑफ अमीबा. First we have to see the diagram of amoeba. Amoeba क्या है, पहले बता चुका हूं मैं. एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है. ठीक है, फूड कैसा लेता है वो, उसका मोड ऑफ न्यूट्रिशन कैसा है, ये है मोड ऑफ न्यूट्रिशन. ठीक है बेटा, मोड ऑफ न्यूट्रिशन किस टाइप का, उसका मोड ऑफ न्यूट्रिशन होलोजोइक. ठीक है, और इनटेक कैसे करता है फूड को, वो प्रोसेस से, किस प्रोसेस से करता है इनटेक ऑफ फूड, प्रोसेस क्या है उसका? विद द हेल्प ऑफ सीडोपोडिया. Now, this is amoeba. ये क्या amoeba के अंदर? Nucleus. ठीक है, ये है amoeba के अंदर, क्या है ये? Nucleus है. Nucleus है इसके अंदर, जब तो हमने क्या कहा इसको, और ये किसके बना होता है? Unicellular. एक होते हैं unicellular, एक होते हैं multicellular, but amoeba किस कैटेगरी में आता है? Unicellular organism. Now, first of all, this is the diagram of amoeba. Now, we have to see the binary fission in amoeba. Means, amoeba divide kaise hoga? Kaise amoeba, ek amoeba mein se, do amoeba means, daughter amoeba kaise banenge? Aur kis process se, ye split out honge? Theek hai? So now, we have to start binary fission in amoeba. ये डायग्राम हमने अमीबा का देख लिया था,
अब इसके बाद ये देखते हैं कि इसमें फिजन कैसे होता है, मीन्स स्प्लिटिंग कैसे होती है इसके अंदर, है ना। तो देखते हैं फिर, नाउ सी, ये फर्स्ट स्टेप हो गया, ये बेसिकली अमीबा हो गया, सोइंग न्यूक्लियस इन द सेंटर, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, हल्की हल्की शेप इसकी चेंज हुई, शेप इसलिए चेंज हुई क्योंकि इसमें फिजन शो हो रहा है, मीन्स मल्टीप्लीकेशन हो रहा है इसमें, फिजन चेंज हुआ। नेक्स्ट स्टेप हमने देखा अमीबा का, इस तरह से दो न्यूक्लियस में डिवाइड हुआ, देन आफ्टर फिर क्या हुआ देखो, ये स्प्लिट हो गया, यहां से क्या हुआ, ये स्प्लिट हुआ, ठीक है। जब स्प्लिट होने के बाद क्या हुआ, टू डॉटर अमीबाई इज फॉर्म्ड, मींस क्या है ये, टू डॉटर अमीबाई इज फॉर्म्ड, मींस टू डॉटर अमीबा इज फॉर्म्ड, ठीक है बेटा। अब हमने क्या देखा, इसमें फिजन देखा, बाइनरी फिजन देखा, ठीक है। बाइनरी फिजन में क्या था, इसमें एक तो न्यूक्लियस, ठीक है, उसके बाद न्यूक्लियस होने के बाद आगे इसमें हमने नेक्स्ट स्टेप देखा कि इस पॉइंट पे बहुत इसकी जो प्लाज्मा लेमा, जो इसकी मेम्ब्रेन है, बहुत थिन हो रही है, ठीक है। इस पोजिशन पे, किस पोजिशन पे, इस पोजिशन पे बहुत थिनेस्ट लेयर इसकी फॉर्म हो रही है। जब थिनेस्ट लेयर होगी फॉर्म, जब तो ये स्प्लिट होगा दो, तो दो में किस किस में स्प्लिट हो गया, टू डॉटर अमीबा, ठीक है, टू डॉटर अमीबा फॉर्म हो गया। तो फिर इसमें इंडिविजुअल इसका एक न्यूक्लियस हो गया, देन इसमें एक न्यूक्लियस हो गया, ठीक है। तो हमने फिर ये टॉपिक में क्या समझा, किसके बारे में टॉपिक है, ये टॉपिक है बाइनरी फिजन इन अमीबा, ठीक है। तो ये लाइफ प्रोसेस में आता है बाइनरी फिजन इन अमीबा, क्योंकि अमीबा जो है लिविंग है, नॉन लिविंग नहीं है। पहले हमने बिफोर स्टार्टिंग द चैप्टर हमने देखा था कि लाइफ, जहां भी लिखाया था लाइफ प्रोसेस, इसका मतलब इट्स टोटली फोकस्ड ऑन लिविंग थिंग्स, नॉट लिविंग, नॉट नॉन लिविंग थिंग्स, ठीक है। नाउ हमने ये देख लिया, इसमें फिजन देख लिया अमीबा में, ठीक है। अमीबा किस टाइप का, यूनिसेलुलर है, उसके बाद क्या है, प्रोटोजोअन है। उसके बाद देखा हमने उसका फूड, देखा कि इनटेक ऑफ फूड कैसा होता है उसका, न्यूट्रिशन मींस होलोजोइक टाइप का होता है। फूड कैसे लेता है, विद द हेल्प ऑफ सीडोपोडिया, ठीक है। देन आफ्टर सीडोपोडिया के बाद क्या देखा हमने, इसका फिजन का प्रोसेस देखा, कैसे एक अमीबा दूसरे अमीबा में स्प्लिट हो रहा है। नाउ इन नेक्स्ट क्लास वी कैन सी द स्टोमेटल ओपनिंग, ठीक है। अब हम प्लांट में देखेंगे, ये हमने एनिमल का देख लिया था, नाउ वी सी द प्लांट्स। प्लांट में हम देखेंगे नेक्स्ट टॉपिक में अपना कि स्टोमेटा कैसा ओपनिंग होती है, ठीक है। स्टोमेटा में कैसे, उसमें गार्ड सेल का फंक्शनिंग होता है, कैसे सब्सिडरी सेल्स होते हैं, ठीक है, और फंक्शंस क्या है उसका, कि कैसे डे लाइट में क्लोज होता है या डे लाइट में ओपन होता है। थैंक्स अ लॉट।